आज हम कटहल के बारे में कुछ रोचक तथ्य जानने जा रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि कटहल के बारे में बहुत सारे तथ्य हैं? फैक्ट नंबर 1, कटहल दुनिया का सबसे बड़ा वृक्ष फल है, जिसकी लंबाई 35 इंच तक होती है और इसका वजन 60 पाउंड से अधिक होता है। फैक्ट नंबर 2, कटहल विटामिन, खनिज, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। फैक्ट नंबर 3, इसे कच्चा या पकाकर खाया जा सकता है। मीठे और नमकीन दोनों तरह के व्यंजनों में इस्तेमाल किया जा सकता है और यहाँ तक कि मांस के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है।